सोने का बिरख
पत पर वाला पत पर वाला फूल जुड़े हर ला Yeah.
ਲਿਖਿਆ ਹੋਵੇ ਅੱਠ ਸੱਠ ਤੀਰਥ ਗੁਰ ਕੀ ਚਰਨੀ ਅੱਠ ਸੱਠ ਤੀਰਥ ਗੁਰ ਕੀ ਚਰਨੀ ਸਦਾ ਵਸੇ ਪੂਜੈ ਸਦਾ ਵਸੇ ਬਿਰਖ ਪੱਤ ਪਰ ਵਾਲਾ ਪੱਤ ਪਰ ਵਾਲਾ ਫੁੱਲ ਜੁੜੇ ਹਰ ਲਾ ਪੱਤ ਪਰ ਵਾਲਾ ਪੱਤ ਪਰ ਵਾਲਾ ਹੰਸ ਹੇਤ ਲੋਭ ਕੂਪ ਹੰਸ ਹੇਤ ਲੋਭ ਕੂਪ ਚਾਰੇ ਅੱਗ ਚਾਰੇ ਨਦੀਆਂ ਅੱਗ ਪਵੇ ਦਜੇ ਨਾਨਕਾ ਤਰੀਏ ਤਰੀਏ ਕਰਮੀ ਲੱਗ ਤਰੀਏ ਕਰਮੀ ਲੱਗ ਸੁਨੇ ਕਾ ਬਿਰਖ
छोड़ने का बिरख पत्त पर वाला पत्त पर वाला फूल जो है हर ला रतन लगे सोने का बिरख तित फल रतन लगे नानक गोर संतोख रुख नानक गुर संतोख रुख धर्म फूल फल ज्ञान धर्म फूल फल ज्ञान रस रस हरे सदा रस रस हरे सदा एग्जाम्पल बिरख दी है पर गुरु नु संबोधन करके बिरख लफज वरते है मैं एक बार अर्ज कीती सी कि बिरख दो चीजा जिन्नी देर होंद विच है दिंदा है ਹੋਂਦ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਵੀ ਉਹਦੇ ਜੀਵਨ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਬੀਤ ਚੁੱਕਾ ਸਮਾਂ ਹੈ ਉਹ ਵੀ ਬਹੁਤ ਕੁਝ ਦੇ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਬੇੜੀਆਂ ਬਣਦੀਆਂ ਨੇ
ਕਿਸ਼ਤੀਆ ਤਾਂ ਇੱਥੇ ਤਾਂ ਘਰ ਵੀ ਬਣਦੇ ਨੇ, ਕਿਸੇ ਬਿਰਖ ਤੋਂ ਹੀ ਬਣਦੇ ਨੇ। ਇਹ ਉਹਦਾ ਪਾਸਟ ਹੈ, ਬੀਤਿਆ ਹੋਇਆ ਸਮਾਂ ਜਿਹਨੂੰ ਲੱਕੜੀ ਆਖਦੇ ਹਾਂ। ਪਰ ਇੱਥੇ ਜੇ ਗੁਰੂ ਨੂੰ ਸੰਬੋਧਨ ਕਰਕੇ ਬਿਰਖ ਆਖਿਆ ਗਿਆ ਹੈ ਤਾਂ ਉਹਦਾ ਪਾਸਟ ਬੀਤਿਆ ਹੋਇਆ ਲੰਘਿਆ ਹੋਇਆ ਸਮਾਂ ਨਹੀਂ, ਉਹ ਤਾਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਹੀ ਰਹਿੰਦਾ। ਸਤਿਗੁਰੂ ਮੇਰਾ ਸਦਾ ਸਦਾ ਨਾ ਆਵੇ ਨਾ ਜਾਏ, ਉਹ ਐਸਾ ਬਿਰਖ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਰਸ ਰਸਿਆ ਹਰਿਆ ਸਦਾ। ਕਿਉਂਕਿ ਜਿੱਥੇ ਜਿਹੜੀ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਦਿੱਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਆਪਾਂ ਉਸੇ ਨੂੰ ਵਿਚਾਰਨਾ ਹੈ। ਗੁਰੂ ਬੀਤਿਆ ਹੋਇਆ ਸਮਾਂ ਨਹੀਂ, ਲੰਘ ਜਾ ਚੁੱਕਿਆ ਸਮਾਂ ਨਹੀਂ, ਉਹ ਅਵਿਨਾਸ਼ੀ ਰਾਇਆ। ਸਤਿਗੁਰੂ ਮੇਰਾ ਸਦਾ ਸਦਾ ਨਾ ਆਵੇ ਨਾ ਜਾਏ, ਉਹ ਅਵਿਨਾਸ਼ੀ ਪੁਰਖ ਹੈ। ਉਹ ਹਮੇਸ਼ਾ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ ਅਤੇ ਜਿੰਨੀ ਦੇਰ ਰਹਿੰਦਾ ਓਨੀ ਦੇਰ ਵੀ ਮਨੁੱਖ ਨੂੰ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਨਹੀਂ ਦੋ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦਿੰਦਾ ਘੱਟੋ ਘੱਟ। ਹਰਿਆਵਲ ਤਾਂ ਉਹਦੀ ਹੋਂਦ ਦੀ ਨਿਸ਼ਾਨੀ ਹੈ, ਪਰ ਜਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਸਾਨੂੰ ਦਿੰਦਾ ਹੈ ਉਹ ਦੋ ਨੇ, ਇੱਕ ਛਾਂ ਅਤੇ ਇੱਕ ਫਲ। ਮੈਂ ਇਸ ਕੀਤੀ ਸੀ ਦੋ ਚੀਜ਼ਾਂ, ਫਲ ਅਤੇ ਛਾਂ। ਅਤੇ ਦੋ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦੇ ਕੇ ਇੱਕ ਗੱਲ ਸਮਝਾਉਂਦਾ, ਦੇਖੀ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਮਾਣ ਲਈ ਸੰਭਾਲੀ ਨਹੀਂ ਜਾਣੀ, ਰੱਖੀ ਨਹੀਂ ਜਾਣੀ, ਦੂਜੀ ਚੀਜ਼ ਰੱਖੀ ਜਾ, ਫਲ ਰੱਖੇ ਜਾ ਸਕਦੇ, ਛਾਂ ਰੱਖੀ ਨਹੀਂ ਜਾ ਸਕਦੀ। ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਦੋਨੋਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦੇਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਸੰਸਾਰ ਵੀ ਨਿਰੰਕਾਰ ਵੀ। ਸੰਸਾਰ ਮਾਣ ਲਈ ਸਾਂਭਣ ਦੀ ਰੱਖਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਨਾ ਕਰੇ, ਇਹ ਰੱਖਿਆ ਨਹੀਂ ਜਾਣਾ। ਜਿਵੇਂ ਛਾਂ ਕਿਸੇ ਦੇ ਹੱਥ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਨਾ ਵੀ ਮੈਂ ਫੜ ਕੇ ਬੰਨ ਲਵਾਂ, ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਰੱਖ ਲਵਾਂ। ਜਿਉਂ ਜਿਉਂ ਛਾਂ ਬਦਲਦੀ ਹੈ, ਮੈਂ ਉਹ ਦਿਹਾੜੇ ਵੇਖੇ ਬਚਪਨ ਦੇ ਜਦੋਂ ਏਸੀ ਨਹੀਂ ਸਨ ਹੁੰਦੇ, ਲੋਕ ਗਰਮੀਆਂ ਦੀਆਂ ਦੁਪਹਿਰਾਂ ਦਰਖਤਾਂ ਥੱਲੇ ਦਰਖਤਾਂ ਦੀ ਛਾਂ ਵਿੱਚ ਬਿਤਾਉਂਦੇ ਸਨ। ਅਤੇ ਦਰਖਤਾਂ ਦੀ ਛਾਂ ਟਿਕਦੀ ਨਹੀਂ, ਸੂਰਜ ਦੀ ਚਾਲ ਨਾਲ ਉਹ ਵੀ ਆਪਣਾ ਟਿਕਾਣਾ ਛੱਡ ਕੇ ਤੁਰੀ ਜਾਂਦੀ। ਅਤੇ ਜਿਹੜੇ ਉਹਦੀ ਛਾਂ ਮੰਨਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਸਨ ਉਹ ਛਾਂ ਨੂੰ ਫੜ ਕੇ ਇੱਕ ਥਾਂ ਟਿਕਾ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ, ਆਪਣਾ ਮੰਜਾ ਨਾਲ ਨਾਲ ਅੱਗੇ ਕਰਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਸਨ, ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਐਡਜਸਟ ਕਰਨਾ। ਗੁਰੂ ਨੇ ਆਖਿਆ ਸੰਸਾਰ ਅਤੇ ਨਿਰੰਕਾਰ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਦੋਨੋਂ ਹੀ ਦੇਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਦੋਨੋਂ ਹੀ ਦੇਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ। ਐਸਾ ਨਹੀਂ ਕਿ ਤੂੰ ਸੰਸਾਰ ਛੱਡ ਕੇ ਨਿਰੰਕਾਰ ਵੱਲ ਵਧੇ, ਜਿਵੇਂ ਜੋਗੀਆਂ ਦਾ ਕੰਮ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਦੁਨੀਆਂ ਛੱਡੀ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਦੁਨੀਆਂ ਛੱਡਣ ਲਈ, ਗੁਰੂ ਦੁਨੀਆਂ ਛੱਡਣ ਲਈ ਨਹੀਂ ਲਿਆ ਆਖਦਾ, ਆਖਦਾ ਨਹੀਂ ਇਸੇ ਸੰਸਾਰ ਦੀ ਛਾਂ ਮਾਣ ਪਰ ਮਾਣ ਇਹਨੂੰ ਪਕੜ ਕੇ ਨਾ ਬੈਠੀ। ਇੱਕ ਨਿਰੰਕਾਰ ਹੈ ਜਿਹਨੂੰ ਹਿਰਦੇ ਵਿੱਚ ਸੰਭਾਲਿਆ ਜਾ ਸਕਦਾ, ਤੂੰ ਅੰਦਰ ਥਾਂ ਬਣਾ, ਉਹ ਤੇਰੇ ਅੰਦਰ ਬੈਠੇਗਾ, ਫਲ ਹੈ ਨਾ, ਦੋਨੋਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦਿੰਦਾ ਹੈ। ਅੱਜ ਉਸ ਬਿਰਖ ਦੀ ਸੰਗਿਆ, ਉਸ ਬਿਰਖ ਦਾ ਉਦਾਹਰਣ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਗੁਰੂ ਨੇ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਅਤੇ ਉਹਦੀ ਸਿਫਤ ਵਿੱਚ ਬਿਰਖ ਲਫਜ਼ ਵਰਤਦਿਆਂ ਕੁਝ ਵਿਸ਼ੇਸ਼ਤਾ ਦਿੱਤੀਆਂ ਨੇ, ਅਸੀਂ ਉਹ ਸਮਝਣੀਆਂ ਨੇ। ਗੁਰੂ ਬਿਰਖ ਹੈ, ਕੋਈ
हर किसी ने हर ब्रिख का अपना नाम रखा, हर ब्रिख का नाम है। ते गुरु कहन लगे रब ते गुरु क्योंकि गुण रूप ने किसी होर ब्रिख का किसी का ना अनार का ब्रिख होएगा, अंब का ब्रिख होएगा, अमरूद का ब्रिख होएगा। लेकिन जे गुरु भी एक बिरख है तो यह कैड़ी चीज का, क्योंकि गुरु गुणा का बिरख है। इहदे नाल अंब ते अनार नहीं लगते, इहदे नाल सत संतोख दया धर्म लगते ने, उहदे फल ने। संसारिक ब्रिखां दे वह फल ने जिन्हां दे नाम रखे हुए ने। पर जे सचमुच गुरु भी एक ब्रिख है, एक रुख है, तां कहड़ी चीज़ दा है? नानक गुर संतोख रुख, ओ संतोख दा रुख है। कल भी ते उस तो पहले दे वीक विच भी गल भुख दी चल रही सी कि मनुख कोलो भुख नहीं मिट रही, भुख नहीं मिट रही। ते भुख दा विरोधी शब्द केड़ा? संतोख। राज जिथे आके भुख मिट जांदी। ते गुरु ने क्यों आसा वार विच भी एक गल आखी कि गुरु भुख मिटांदा है, गुरसिखां की भुख सब गई। भुख जावे ते की आउंदा है? संतोख। क्योंकि गुरु संतोख दा रुख है, उन्नू फल ही संतोख लगदा है मुढले रूप विच। जिन्ना जिहड़ा जिंदी भुख नहीं मिटी, जिन्नू संतोख नहीं आया, समझो अजे तक यह गुरु वाला नहीं बनिया। नानक गुर संतोख रुख। एक ख्याल करो, संतोख एक ओ टिकाणा है जिथे धर्म बैठता है। गुरबाणी अंदर आ गया, कहन लगे संतोख आउंदा तां धर्म दा टिकाणा बनदा है। संतोख थाप रखिया जिने सोच, तौल धर्म दया का पूत, संतोख थाप रखिया जिने सोच। कहन लगे जिन्नी देर गुरु बिरख दी छां थले, गुरु बिरख दी जड़ अपने अंदर नहीं लाउंदा, उन्नी देर संतोख नहीं आउंदा। नानक गुर संतोख रुख, धर्म फुल फल ज्ञान। धर्म दे फुल लगते ने, ते उस फुलां विच्चों जो प्रगट हुंदा है फल, वो ज्ञान है। वो कहदा धर्म है? जिथे ज्ञान ही कोई नहीं, या ज्ञान तें धर्म है। गुरबाणी ने चंगी तरह स्पष्ट किया, धर्म फुल फल ज्ञान। फिर कहन लगे गुरु एक ओ बिरख है जिहड़ा कदी सुकदा नहीं, जिंदे ते पतझड़ नहीं आउंदी, मौसमी बिरख नहीं कि अज है कल नहीं। रस रसिया हरिया सदा, रस दा भरिया होया, उन्दे नाल जिन्ने फल लगदे ने, बड़े रस वाले, बड़े मिठे,
बच्ची मुझे तुम्हारा शब्द ही पढ़ रही सी। मिठ बोलड़ा जी हर सज्जन स्वामी मोरा, उनके अंदर मिठास है, रस रसिया हरिया सदा हमेशा रहने वाला, हमेशा हरा रहने वाला। फिर कहन लगे पक्के करम ध्यान, जदों रहमत हुंदी है उदों ओ अंदर जिहड़ा गुणा दा रस फल है ना वो पकदा है। अगले पासे एक लफ्ज आया है, पत के साध खादा रहे दाना कै सिरदान। हुण अगली अगले श्लोक वल वधना है, ये भी एक श्लोक है। अगले पासे इथों फिर महले पहले दा श्लोक दूजा शुरू हो जाता है। उन्दे विच भी बिरख दी गल है, उन्दे विच भी गुरु दी गल है। कहन लगे सोने का बिरख, क्योंकि वह झूठा नहीं हुंदा, सोना कहते ने झूठा नहीं हुंदा। संसार दे अंदर गुरु दी भी एहो महानता है, उन्हों दुनिया दा कोई पाप कोई लहता उन्हों झूठा नहीं कर सकती। वो सज्जन ठग को चला जाए उनकी संगत विच बैठ के सज्जन ठग ते बदल सकता है, गुरु सज्जन ठग नहीं बन सकता। वो भूमिया चोर को चला जाए भूमिया चोर तो बदल सकता है, पर गुरु भूमिया चोर नहीं बन सकता। सोने का बिरख ते उन्दे पत्ते की ने परवाला मोती, फुल जवेहर लाल कीमती चीजा कीमती वस्तुआ का सारिया का संग्रह कर दिता। हूं मैं अगे पहुंचना चाहना जिते फुल जवेहर लाल तीर्थ तो फल रतन लगे। अगले पासे का एक लफज होर स्पष्ट करना है, वह है मुख पाखत। मुख पाखत का मतलब होंगे मूह बोलना, पाख्या बोलन आखते हैं, पाख्या का अर्थ है बोलना। कह लगे गुरु नूं रतन लगते ने, गुरु की निशानी की है तो रतन किहड़े लगते ने जदों वह मूह बोलता है। गुरबाणी ने होर थां ते भी स्पष्ट करता गुर का शब्द रतन है, गुरु अमरदास साहब कहते हैं गुर का शब्द रतन है हीरे जित जड़ा हो। गुरु दे रसना तो निकलिया होया एक एक बचन रतन है। तित फल रतन लगे मुख पाखत, जदों मुख तो बोलता है उन्दी बोली उन्दी शब्दावली मानो मूह नूं रतन लगते ने, पता लगता है भी आ एक नवा रतन आया है। तित फल रतन लगे मुख पाखत हिरदय हिरदय निहाल, ओ हमेशा ही हिरदे विच निहाल खुश प्रसन्न ही रहिंदा है। कदों क्यों? क्योंकि रस रसिया हरिया सदा, क्योंकि हरा रहिंदा है, उन्हों कोई सोग नहीं। जो ततिया लोहा ते बैठा होवे कोई सोग नहीं। जे भला गुरु तेग बहादुर साहब वांगू चांदनी चौंक विच पुजिया होवे, जलाल दी तलवार सीस ते होवे कोई सोग नहीं, कोई चिंता नहीं चेहरे ते। कदी ए नहीं कोई कह सकदा भी इनू मौत दा जा खौफ कोई संसार दा है। हिरदे हिरदे निहाल, क्योंकि हिरदे विच जीउंदा है, उनका जीवन हिरदे विच है शरीर विच नहीं। हुण अगले पासे जिथे मैं पहुंचना चाहना, कहने नानक करम होवे मुख मस्तक, जे तेरे करम चंगे लिखे होन तां तैनू ए बख्शिश होंदी है। लिखिया होवे लेख
तो फिर की होंगे अठ सठ तीर्थ गुरु की चरणी ता तेनों विश्वास आंदा मैं संसार दे अठ अठ तीर्थां ते जाके किसी सुख दी किसी शांति दी किसी एकाग्रता दी किसी अंदर दी खुशी दी पाल नहीं करनी चाहिए। धर्म कर्म जिन्हें करता है धर्म स्थान जिन्हें बनते हैं उन्होंने नाल किसी खुशी नू जोड़िया जाता है। क्यों देख लो जिन्हें संसार के धर्म स्थान बने ने जिन्हों तीर्थ आखने भावें साढ़े ने भावें बिगाने ने उन्होंने नाल कोई ना कोई साखी कल ही हूँ क्योंकि जागृति का समय लोग व्यंकसन लग पे ने। कल ही किसी ने लिखा भी जे दुख पंजनी दे थले इशनान करन नाल दुख दूर होंदे ने हॉस्पिटल क्यों बनाया गुरु रामदास हॉस्पिटल सारे नूं उत्थे इशनान कराई जाओ क्योंकि व्यंकस्या जांदा है। लेकिन यह सब कुछ क्यों होया हर तीर्थ दे नाल कोई इतिहास कोई साखी क्यों जोड़ दित्ती गई ये साखियां जोड़न दा सुभाव बन गया और हर कल जोड़ दिते गए आसन साहब है जी इस दिशा विचों एक बार लंघ जाओ मुक्ति हो जाती है। बौली साहब है जी गुरु अमरदास साहब जी इतने 84 बार इशनान करके 84 बार टुबियां ला के 84 पाठ जपजी साहब दे कर लो जिन्हें मर्जी पाप किए हो मुक्त हो जाता है। उनका नतीजा निकल गया दौड़ लग गई जिमें अपनी अपनी ऐड दे दी ना भी एक तू जी तू ज्यादा कुछ देना मैं कहना पैंदा संप्रदायी किसी बजुर्ग ने इतों तक लिख दिता कि जेड़ा एक बार अमृत छक लैंदा 10,000 वरे तक गुरु ओनू नलके विच नहीं जाण दिंदा जिन्ने मर्जी पाप कर लवे जिहड़ा जिन्ने मर्जी पाप कर लै 10,000 वरे तक नरक तों सुरक्षित हो गया। सेल एक दूजे तों ज्यादा अगे वध के लाई हुई पर गुरु यह कुछ नहीं करता। मनुख नूं इह सुभाए ने जिन्ने तीर्थ बनाए ने जिन्ने स्थान बनाए ने उन्होंने नाल कोई ना कोई साखी कोई ना कोई कहानी इसलिए घड़ी है ताकि लोगों की आवाजाही बनी रहे। पर गुरु कहते नहीं मैं तुहानू यकीन दिवाना गुरु कहिंदा कि जिहड़ा गुरु दे चरणां नाल जुड़िया रहिंदा है अठ अठ तीर्थां ते उहनू खुशी भालण जाण दी लोड़ नहीं। आखर उत्थे कोई ना कोई खुशी भालण ही जाणा ना कोई ना कोई सुख भालण ही जाणा है किसे ना किसे इच्छा नूं लै के उस इच्छा दी पूर्ति नाल उत्थे जाके सुखना सुखियां जांदियां ने। इत्थे 12 मस्या इशनान कर लो आ मिल जांदा है 12 मस्या लई मनुख मजबूर हो गया भी हर साल 12 महीने तो आना ही आना एक साल तो वास्ते तो रिजर्व हो गया। मनुख दी इच्छावां ने इच्छा की पूर्ति लई मनुख जांदा गुरु कहिंदे ने उन्हां इच्छा की पूर्ति लई उन्हां नूं पालन लई उन्हां सुखां की ढूंढ लई तू थां थां तू जा रहा है कितने जाने की लोड़ नहीं तू समझ लै भाई वह अठ अठ तीर्थ जड़े ने तेरे अंदर बैठे ने जिस दिन तू गुरु चरणों नाल हिरदे तो जुड़ गया। गुरु कह लगे अठ सठ तीर्थ गुर की चरणी अठ सठ तीर्थ गुर की चरणी पूजे सदा विशेष जे तू विशेष करके गुरु दे चरणों विच जुड़ के केवल गुरु की पूजा विच सत्कार विच समा बिता देवे तेनू किसी तीर्थ विच इशनान करन जाण दी लोड़ नहीं कुछ सुख ढूंढन दी लोड़ नहीं ते बिना गुरु तो गुरु तो टुट के
अगले लफज दो लाइना जड़ियां ने वह दूजा पक्ष पेश कर दें। कहते हैं गुरु तो टुट के मनुख की संसार विच की हालत है। हंस हेत लोभ कोप चारे नदियां आग, क्योंकि इन्हां चारे लफ्जां नूं भी विचारना बहुत जरूरी है। हंस लफज बनया इत्थे इत्थे हाँ, क्योंकि आम करके तो हंस लफज वरत्या जांदे ना परिंदे एक पंछी लई, पर इत्थे हंस लफज हिंसा दा बदलिया होया है। हिंसा कहिंदे ने निर्दयता नूं, कतलेआम नूं, क्राइम नूं, जिहनूं आपां दूजे लफज कहिंदे ने अहिंसा। अहिंसा का मतलब ना कतल करना, ना क्राइम करना, ना गुनाहगार होना, कहते ये बड़ा अहिंसक है, ये हिंसा नहीं करता। हिंसा का अर्थ है किसी को मारना, कतल करना, क्राइम करना, दया अंदरों उड जानी, उनका ना कहते हिंसा। ये बड़ा हिंसक है, भाव निर्दयी है। कह लगी हंस हेत, हेत दा अर्थ है मोह, पकड़ के आ चीज मेरी है, मैं नहीं छड़नी, भावे मैनू किसे कोलो खोनी पवे, ये चीज मैं अपने कब्जे विच करनी है। इंदा ना है हेत। हेत दा मतलब है मोह करना। ओ किसे जीव नाल भी हो सकता है, किसे वस्तु नाल भी हो सकता है, किसे रिश्तेदारी, बच्चे, भरा, जीव नाल भी हो सकता है, ते किसे वस्तु नाल भी हो सकता है। जिंदे नाल आत्मा मन जुड़ जाए, जिन्हों त्याग ना सके, उनका मतलब यह है हेत। इत्थे चार लफ्ज वरते गए ने, हंस हिंसा, निर्दयता, क्राइम, हेत पकड़, मोह, अगे पासे लोभ। हंस हेत लोभ, लोभ का मतलब है कुछ होर, कुछ होर रज ना होना, रज ना होना। सहस खटे लख को उठ धावे, तृपत ना आवे माया पाछे पावे। लोभ, मनुख जदों लोभी हो जाता है उदों भी किसी का मित्र नहीं रहता। क्रिमिनल भी किसी का मित्र नहीं होता। देखो क्राइम करने वाला जे किसी का मित्र पाले, मित्रता पाले, जे क्राइम करने वाला दया नूं सामने रखे तो क्राइम नहीं कर सकता। इसलिए एक ख्याल करियो, वो निर्दयी, हिंसक ते हेत, किसे नाल जुड़िया होया ना छड़ सकन दी मजबूरी वाला, ते लोभ जिंदा लालच किसे नाल जुड़िया होवे ओ भी किसे। गुरु ने बाणी विच हर गल दे जवाब दिता, हे लोभा लंपट संग सिर मोरे, अनक लहरी कलोलते, तावंत जिया बहु प्रकार, अनक भांत बहु डोलते, नच मित्रंग नच इष्टंग, नच बांधव नच मात पिता तव लज्जिया। तेरा कोई मित्र नहीं, लोभी मनुख का मित्र कोई नहीं, कितों भी कुछ खो सकता हो, ले सकता, भी देर नहीं लाता। इतों तक जे गुरु की गोलक विचों भी पैसा कढ़ना पवे तो नच इष्टंग, नच मित्रंग नच इष्टंग। इष्ट का मतलब गुरु, तेरे तेन तो गुरु भी गुरु नहीं दिसदा। कह लगे ये चार चीजों का ध्यान रखें, और गिन के चार चीजा दसिया, हंस हेत लोभ ते कोप। कोप का मतलब क्रोध, गुस्सा। ये लफज क्रोप तो बने, जदों मनुख नूं किसे ते क्रोपी हो जाए, भाव हथों बाहर निकल जाएगा गुस्सा,
हूँ क्रोप हो गया है, गुसैला हो गया है, क्रोधी हो गया है। ते क्रोध भी बड़ी निर्दयता रखता है, वह भी किसी का लिहाज नहीं कर, बड़ा खतरनाक है। गुरु ने बाणी भी आख्या हे कल मूल क्रोधं कदंच करना ना उपरजते, हे कलेश दी जड़ क्रोध तेरे करते च कदी दया आई नहीं सी, तू हिंसक है निर्दयी निर्दयी है, जिथे क्रोध आ जाए उथे दया खत्म हो जाती। गुरबाणी सारी गल का जवाब दे रही, कहते ने क्रोध भी जड़ा हे क्रोधा, हे कल मूल क्रोधं कदंच करना ना उपरजते, बिल्कुल किसे पल भी कदी करना दया विच नहीं आ सकता क्रोधी ने। बल्कि गुरबाणी ने तो इथों तक कह दिता क्रोध नू कि क्रोध चंडाल है, क्रोध चंडाल है, कबुद डूमनी कुदया कसायन मुठी क्रोध चंडाल, कारी कड़ी क्या करे जाचारे बैठिया नाल। चंडाल क्यों? क्योंकि एक लफ्ज बड़ा स्पष्ट वरतों वाला है, जेड़ा सिव्या विच मसान भूमिका च मुरदिया नू संभालन वादी ड्यूटी वाला हुंदा है ना, उन्हूं चंडाल आखदे ने। ते गुरु ने ते इथों तक आख दिता कली का जन्म चंडाल के घर होई, कलयुग की निशानी की है, उनका तो जन्म ही चंडाल के घर होया। तो चंडाल केड़ा है? जेड़ा मसान भूमिका विच रहिंदा उड़ीकदा रहिंदा, कदों कोई मुरदा होवे, जिस दिन कोई मरेगा उस दिन ही मुरदा आएगा, उत्थे उनकी दुकान है, उनका घर उनका टिकाणा है। जिस दिन मसान भूमिका विच कोई मुरदा ना आवे, चंडाल जेड़ा वह दुखी ते उदास हो जाता है अज मेरी दुकान, क्योंकि जदों उन्हें आना कुछ ना कुछ मिलना, उनका कम कार ही है। अज भी मैं सवेरे गल कर रहा सा कि किन्ना फर्क है, कि उधर अजे तक भी इस तरह के रिवाज तुरे आते हैं हिंदुस्तान की धरती पर, कि जदों कोई मुरदे नू लैके अपने शरीर नू लैके मसान भूमिका पर जलान जाते हैं, लोग उनके ते बहुत सारिया लोइया चादर पाइया होंदिया ने, बड़े कीमती कीमती दुशाले भी अमीर दे पाए होंगे। तो उत्थे अजे तक वो रिवाज है कि वह सारे उस जिहड़ा मसान भूमिका विच इंतजामिया बैठा है ना मुरदे नू संभालन वाला, वह उन्हूं दे दिते जाते हैं, उनकी दुकान है। शाम तक अजकल तो रौनक भी ज्यादा होंगी, शाम तक जो 10-20-30 मृतक शरीर चले जाने उनका 100-50 लोई बन जाती जी उत्ते दिती होंगी। तो जिस दिन कोई मृतक दे ना उत्थे पहुंचे उदास तो उन्हें होना है, उनकी दुकानदारी बंद हो गई, उन्हें उदास होना है। हुण इहदा मतलब है इसलिए उन्हूं यह गल चंगी नहीं लगती, क्योंकि वह चाहता है हमेशा लोग मरन, मौत विच्चों वह अपना जीवन ढूंढता है, मौत विच्चों अपनी खुशी ढूंढता है। तो गुरु कहिंदे ने जिहड़ा मनुख किसी की मौत विच्चों अपनी खुशी ढूंढता है वह चंडाल है। एक एग्जाम्पल ते क्रोध की है, जदों उन्हूं गुस्सा आता है वह मौत का कारण बनता है, भावें किसी की मौत का कारण बने। कह लगे जिमें चंडाल नू किसे दी मौत ते कोई रहम नहीं, इसे तरह क्रोध नू भी किसे नू कतल करन लगे हैं कोई रहम नहीं। जदों मनुख क्रोधी हो जाए मिंट पल नहीं लगता तैश नैश कर देंदा है, इसलिए क्रोध नू भी चंडाल आख दिता गया। गुरु ने चार चीज़ां दा नां लिया बकायदा इस शब्द विच, कहन लगे जेड़े नाल गुरु नालों टुटे हुए लोग ने, जेड़े संसार दे अंदर धर्म नहीं जानते ज्ञान नहीं जानते शब्द नाल टुट गए ने, उन्हां दी जिंदगी दी जीवन दी हालत यह हो गई है। ये चारे चीज़ा उन्हां दे अंदर आवसियां ने, ते ये चारे चीज़ा जिहड़ियां अग दी नदी ने, लफज ये ने
अंश हेत लोभ कोप क्रोप क्रोध चारे नदियां अग। ये चारों मानो अग दियां नदियां ने जिहड़ियां इस संसार विच वग रही ने। असी अज भी देख सकते हैं कि जिथे क्रोध है जिथे निर्दयता क्रिमिनल लोग बैठे ने उत्थे दिन रात ये इस नदियों विच डुब डुब खत्म हो रहे हैं, भावें किसी देश अंदर होन भावें किसी कौम विच होन किसी कम्यूनिटी विच होन। जिथे ये चारे चीज़ां आ गई वह कौम वह देश कभी सुखी नहीं बस सकना। ये फैसला गुरु का कहते हंस हेत लोभ पोप चारे नदियां अग। ये चारियां चारे चीज़ां जिहड़ियां ये अग दियां नदियां ने। अगले पैसे कहन लगे पवें दज्जै नानका, दज्जै का मतलब होता जल जाना। जे तू इन नदियों में पै गया अहिंसक हो गया तो हिंसक हो गया क्रिमिनल हो गया। जे तू जुड़ गया तो आख्या भी मैं इस चीज न त्यागना नहीं भावें जान चली जाए। जे तू लोभ विच हो गया कि मैं किसी चीज राज भाग मिले इनका इनू नहीं त्यागना। ये 20 साल 50 साल राज कर लिया होर राज कर लव ये भी लोभ है। अज असी की देखने इस लोभ की खातर कतल किए तो कराए जा रहे हैं, खून वग रहे हैं। तो गुरु ने बाणी में आख्या पवें दज्जै नानका, जेड़ा इन नदियों में पै गया वो जल जाएगा खत्म हो जाएगा। उन्हें चारे नदियां अग हंस हेत लोभ कोप चारे नदियां अग पवें दज्जै नानका। जे तू इन नदियों में पै गया फिर सुरक्षित ना अपने आप फिर तां दे विच्चों तरहें करमी लग उनकी रहमत दी गोद विच आ के तू इस नदियां नू पार किनारे पार करके किनारे लग सकना नहीं तो इत्थे जल जाएगा इत्थों बचा नहीं सकेगा। उनका इको एक तरीका है कि गुरु नाल जोड़ 68 तीर्थ गुर की चरणी, क्योंकि शुरू किया ने गुरु की सिफत तो गुरु की वडियाई तो। गुरु एक सोने का बिरक है उनदे च गुण ने ते गुणा दे फल लगते ने। वो फल केड़े आरंभ ही कि इसे गल तो किया ने कि उनदे नाल फल केड़े लगते ने। सब तो फल पहला लगता नानक गुर संतोख रुख। जदों संतोख रुख हो गया उदों लोभ भी ना रहा, जदों लोभ ना रहा उदों क्राइम ना रहा, जदों लोभ ते क्राइम खत्म हो गया क्रोध ना रहा। यह सारिया चीज़ा एक दूजे नाल जुड़िया हुई ने। जे असी संतोख रुख नाल जुड़ जाइए तो यो गल सतगुरु ने बाणी गुरु नानक पातशाह जी ने आखी कह लगे नानक गुर संतोख रुख करम फुल फल ज्ञान। अगले श्लोक विच एक गल होर स्पष्ट की थी उन्हें कहना तित कर रत्न लगे मुख पाखत। गुरु ओ विरख है जिंदे नाल रतन लगते ने फल रूप विच, ते ओ रतन भी जड़े ने ओ दुनियावी रतन नहीं बल्कि जदों मुख पाखत जदों ओ मूँह बोलदा है उनकी रसना तो निकलिया होया हर एक शब्द रतन हुंदा है जड़ा उनके मूँह निकलता है। तित फल रतन लगे मुख पाखत हृदय सरदे निहार।
पत पर वाला फूल जमे हर लाल, फूल जमे हर संसार दी कहानी है जो बदलवें रूप विच आज भी देखी जा सकती है। मनुख जिन्नू अपनी दुकान अपनी बिजनेस उस मसान भूमिका विच वसन वाले चंडाल वांगू क्रोधी वालों क्रोध चंडाल ते जिस राजनीतिक मनुख नू भी अपनी बिजनेस अपनी दुकान चलती नज़र आवे ना किसी नू खत्म करके भी खून बहा के नदियाँ खून दियाँ बहा के वो परहेज नहीं करता उन दया आउंदी नहीं क्रिमिनल हो चुका है। हंस हेत लोभ कोप चारे नदियाँ आग इसलिए वो तो हमेशा यही उपराले करेगा दुनिया मरती रहे ताकि मेरी दुकान चलती रहे। आज असी वो कुछ देख सकने हैं ते देख रहे हैं एक कौड़ी सच्चाई है जिन्हां दी दुकानदारी ही यो है वह दूजे की मौत तो अपना जीवन ढूंढते ने वो चाहते ने दुनिया मरती रहे देश भावें उजड़ जाए पर साड़ी दुकान चल रही असी तो मसान भूमिका च बैठे हाँ। उपले आओ उस मसान भूमिका तो सुचेत हो के बाहर निकलो ताकि अठ सठ तीर्थ गुर की चरणी पूजे सदा वसेख बने। कहन लगे मैं एक गल समझाना चाहना पवें दजै नानका जे तू इस मसान भूमिका दी नगरी विच रहने वाले उस चंडाल उस करिंदे जेड़ा तेरी मौत विच्चों अपना जीवन ढूंढ रहा है जे तू उन्दे नाल आपदा नाता जोड़ के रखेंगा जीवन सुरक्षित नहीं उन्हों तेरी कोई वैल्यू नहीं उन्हों देश दी भी कोई वैल्यू नहीं उन्हों देश दी मनुखता दी भी कोई वैल्यू नहीं क्योंकि वह तो बैठ जिथे बैठा है उन्हों मसान भूमिका बनाई बैठा है ते उन्दा जीवन उन्दी बिजनेस ही उन्दे ते दा रहता है उन्दे कोलो किवें बचना है वह है गुरु के चरणां विच बैठ के गुरु शब्द दे अगवाई विच इन्हां शब्दां नाल खिमां दा जा चे कम फतेह बुलाओ। वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह।